ਲਾ ਆ ਬਈ ਫਜਿਆ ਉਹ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਅੱਲਾ ਬਖਸ਼ਾ ਜੀ ਚੋਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਜੋ ਕੁਝ ਮੰਗਣਾ ਹੀ ਹੁਣ ਮੰਗ ਲੈ ਕੰਜ ਬੜੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਆਣੀ ਹੂੰ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਕੱਟਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਚੋਰ ਸਾਹਿਬ ਜਨ ਚੜਨ ਤੋਂ ਰੋਕ ਲੈ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਦੇ ਘਰ ਉਹਦੇ ਜਵਾਨ ਭਰਾ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰੇ ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸਮ ਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਜਾਨ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੀਆਂ ਦੀ ਚੜੀ ਹੋਈ ਜੰਝ ਟੱਕੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ ਕਰੀਮ ਬਖਸ਼ਾ ਫਿਰ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਲੈ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲੀ ਜਨਾਜ਼ਾ ਉੱਠਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਵੇਲੀ ਚ ਕੀ ਆਰਡਰ ਜਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਓਏ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦੀ ਜੰਝ ਦਾ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਨੂੰ ਮੋੜਾ ਦੇ ਖੁਸ਼ੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਏ ਕਿ ਤੂੰ ਚਾਰ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਫਾਇ ਲਗਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਕਿ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਵਾਂਗੂ ਮੰਜੇ ਤੇ ਅੱਡੀਆਂ ਰਗੜ ਰਗੜ ਕੇ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਸ਼ੇਰ ਕਚਾਰ ਵਿੱਚ ਤੇ ਗਿੱਦੜ ਘਾਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਨਸਲ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲੇ ਸਾਡੀ ਨਸਲ ਦੀ ਜਾਨ ਯਾ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਨਿਕਲੇਗੀ ਯਾ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਤਖਤੇ ਤੇ ਕਲੀਮਾ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਸਾਡੀ ਜਾਗੀਰ ਵਿੱਚ ਐਲਾਨ ਕਰਵਾ ਦੇ ਕਿ ਅਫਜ਼ਲ ਖਾਨ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ 7 ਦਿਨ ਤੱਕ ਸੋਗ ਮਨਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ ਕੋਈ ਜੰਝ ਨਹੀਂ ਚੜੇਗੀ ਕੋਈ ਡੋਲੀ ਨਹੀਂ ਉੱਠੇਗੀ ਤੇ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏਗਾ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਪਰ ਅੱਜ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਤੇ ਜਨ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਜਿਹਦੇ ਸੋਗ ਚ ਸੂਰਜ ਰੰਗ ਬਦਲ ਕੇ ਚੜੇ ਉਹਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੰਝ ਕਿਵੇਂ ਚੜ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਾਓ ਇਹ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਕਿ ਧੀ ਨੂੰ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਵਾ ਕੇ ਢੋਲ ਪਾੜ ਦੇਵੇ ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਚੁੱਕਿਆ ਸਰਕਾਰ ਪਰ ਉਹਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਵਾਬ ਸੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਨਿਕਲੀ ਹੋਈ ਜਾਨ ਤੇ ਧੀਆਂ ਦੀ ਚੜੀ ਹੋਈ ਜੰਝ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਪਸ ਹੋਵੇਗੀ ਕਰਮੋ ਕਿ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹਦੀ ਨਸਲ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਜਨਾਜ਼ੇ ਉੱਠਣਗੇ ਕੋਈ ਜੰਝ ਨਹੀਂ ਚੜੇਗੀ ਨਹੀਂ ਚੜੇਗੀ ਅਲੀ ਤੇ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲੀ ਦੱਸ ਤੈਨੂੰ ਗਰੀਬ ਬਖਸ਼ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਚੋਰੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਅੱਜ ਕੋਈ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਧੀ ਸੂਆ ਜੋੜਾ ਪਾ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਧੀ ਦੀ ਰੁਖਸਤੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ 7 ਦਿਨ ਤੇ ਕੀ 7 ਮਹੀਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸੋਗ ਵਿੱਚ ਕਾਲਾ ਜੋੜਾ ਪਾਈ ਰੱਖਾਂਗਾ ਚੋਰੀ ਸਾਹਿਬ
ਹੁਣ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਚਿੱਟਾ ਕਫਨ ਪਾਏਗਾ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲੀ। ਔਰ 7 ਮਹੀਨੇ ਤੇ ਕੀ ਤੇਰੀਆਂ 7 ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ। ਇੰਨੇ ਛੋਟੇ ਜੁਰਮ ਦੀ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਸਜ਼ਾ ਨਾ ਦਿਓ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਕੁਫਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, 30 ਵਿਆਹ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲੀ, 100-100 ਕੋ ਤੱਕ ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਿਰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਹੁਕਮ ਅਧੂਲੀ ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜੰਗਲ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਨਾਫਿਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਤਾਇਰਾ, ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ, ਤਾਇਰਾ, ਮੇਰੀ ਮੋਟੀ ਧੀ, ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਲਾਸ਼ ਦਫਨਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਤੂੰ 2 ਲਾਸ਼ਾਂ ਦਫਨਾ। ਤੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਆਵੇ ਕਿ ਤੇਰੇ ਘਰ ਧੀਆ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣਗੇ, ਪਰ ਜੰਜਾ ਵੇਖਣ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਜਵਾਨ ਜਨਾਜ਼ੇ ਬਣ ਕੇ ਉੱਠਣ ਲਈ। ਵਾਂਗੂ ਗਰਮ ਕੁਹਾੜੀ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਨ? ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਅੱਗ ਠੰਡੀ ਕਰਨ ਲਈ ਇਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਅੱਗ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਚਾਚਾ। ਇਹ ਕੀ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਨ? ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ। ਪਰ ਇਹ ਜੁਰਮੇ ਬੇਟੇ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਹੱਕ ਹੈ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ। ਜਿਹੜਾ ਕਲਾਮੇ ਪਾਕ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਉਸੇ ਕਲਾਮੇ ਪਾਕ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਹੱਥ ਦੇ ਬਦਲੇ ਹੱਥ, ਲੱਤ ਦੇ ਬਦਲੇ ਲੱਤ ਤੇ ਕਤਲ ਦੇ ਬਦਲੇ ਕਤਲ। ਲੇਕਿਨ ਬੇਟੇ, ਇਹ ਹੁਕਮ ਕਲਾਮੇ ਪਾਕ ਚ ਹੈ, ਉਸ ਕਾਨੂੰਨ ਚ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਚ ਰਾਏ ਚ। ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇਸੇ ਕਲਾਮੇ ਪਾਕ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇਣਾ, ਇੰਤਕਾਮ ਨਾ ਬਣ, ਭਾਰੀ ਸੁੱਟ ਦੇ ਤੇ ਕਲਾਮੇ ਪਾਕ ਖਾਤੇ ਚ ਫੜ ਕੇ ਇਨਸਾਫ ਮੰਗ। ਇਨਸਾਫ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੈਰ ਨਾਲ ਆਇਓ ਨਾ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ। ਪੁੱਛਣ ਆਇਆ ਸਾਹਿਬ, ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ? ਇਨਸਾਫ ਤੇ ਬੂਹੇ ਖੁੱਲੇ ਵੇਖ ਕੇ ਵੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਤੁਹਾਡੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਐ ਰਸਮ, ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਕੁਝ ਕਾਨੂੰਨ ਸ਼ਿਕਣਾ ਨੇ ਪਾਈਏ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਨਸਾਫ ਲੈਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਇੰਤਕਾਮ ਲਿੱਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਫ ਲੈਣ ਆਇਆ ਉਹਨੂੰ ਇੰਤਕਾਮ ਦੀ ਰਾਹ ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਰੋਕ ਲਓ ਸਾਹਿਬ। ਕੀ ਹੋਇਆ ਬੇਟਾ? ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਤੇ ਪਨਵਈਏ ਨੂੰ ਨਵਾਬਪੁਰ ਦੇ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸਾਹਿਬ। ਮੈਨੂੰ ਇਸੇ ਕਲਾਮੇ ਪਾਕ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਹੈ ਸੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿਓ
मैं समझांगा, इंसाफ हो गया है। उन्हें कतल करना तो मेरे वश च नहीं, पर मैं आज ही उन्होंने खिलाफ 302 का पर्चा कट के आज ही उन्होंने गिरफ्तार कर लवांगा। और तेनू यकीन दुआना तेरे नाल इंसाफ होवेगा। आ मेरे नाल। इंसानियत की संगी ते नो रखने लई एक चक्कर थाने का भी ला लिया अशरफ खान, किधरे ना होवे। कुछ नहीं हो सकता अकबर खान, कुछ नहीं हो सकता। बहुत कुछ हो सकता है चौधरी साहब। सुल्तान अली दा पुत्र मोहम्मद खान मौलवी दे कलामे पाक लैके परचा कटवाना आया सी चौधरी साहब। ते तू परचा कट दिता? नहीं, बच्चा कलामे पाक लैके आईजी साहब कोल चलिया सी चौधरी साहब। लगता है महंगाई ने तेनु बेईमान कर दिता है आशिक शाह। अकबर खान एदा महीना बता दे। जो शर्मिंदा कर दियो चौधरी साहब, मेरा महीना बदान दी बजाय उस बच्चे नु रोको। कि यह ना हो कि वो मेरे तो वड्डे अफसर को पहुंचावे। लाला बच्चे दे टोटे टोटे करते। ए जुल्म है, आज बड़े जनाजे उठर गए, हर जनाजे दे बदले तेरे घर एक मज पहुंच जाएगी। मैं मज दे बदले मजहब नहीं बेचता। उस बच्चे ने लाई जिकल मैं आप जाऊंगा। सब तो पहला मौलवी मार दियो। ऐ जुल्म ना करना चौधरी साहब, नहीं तो हर मस्जिद जो जुलूस निकलेगा। अलबत्ता बच्चे नु नुकरे लाना बहुत जरूरी है। सिर्फ बच्चे नु नुकरे नहीं, ओदी पूरी नस्ल मुकानी है। अरे साड़ी नस्ल नु किदी नजर लग गई है। मेरे दो पुत्रां दी कली कली पैन मर गई, ते तेरिया दो धियां दा कला कला वीर मर गया। याद ही ना वीरा, जदों तू मेरी डोली नु मोड़ा दिता सी ते मैं तेनु किया सी मेरे पीछे पीछे तू ही इस जगीर नु छड़ के आ जा, पर तू मेरी ना मन के चंगी कीती वीरा। उमर दे अब्बा, उमर दे अब्बा, मैं मोहम्मद खान नु सारे पासे लभ आईया पर ओदा कुछ पता नहीं लगा। अब्बा जी, अब्बा जी, ए ना सोचो कि मैं किधर गया सा, ए सोचो कि असी सारे ने किधर जाना है। ए की कह रहे पुत्र? अब्बा जी, जिन्नी छेती हो सके एतो निकल चलो, नहीं ते असी भी सारे कतल हो जावांगे। की मतलब? उन्हां जालवां नूं किसी ने नहीं फड़िया? मैं जिस थानेदार नूं माफी समझ के अपने नाल लै गया सा, ओ ते आप निका जी अकबर खान निकलिया। फूफी आ चलिए। ओए ठेकेदारा, मोहम्मद खान तू आ पहली बारी वेखिया ही? हाँ पहली बार वेखिया है, पर हुन अपने सामने हर वेले तू आ ते तोड़ वेखना चाहना वा। ते इत्थे की लेना है? मैनू अपने पट्ठे दी आगे चुटके पक्के ईट वांगू पका दे ठेकेदारा। इंसान तो पत्थर बनके की करेगा मोहम्मद खान? पत्थर नु तोड़न लई ते पत्थर बन रहा वा ठेकेदारा। एक दावा मेरे दुश्मन दा है के मेरिया सत पुश्ता च कदी ढोल नहीं बच सकता, ता एक दावा मेरा है के दुश्मन मेरी चंज दे अगे ढोल मारदा भंगड़ा पाएगा। ते फिर जिन्नी छेती हो सके मोहम्मद खान तो मंगा बन जा, मंगा बन जा। दुनिया दी तारीख बदलनी होवे ते पहला अपने आप नु बदलना पैंदा है। जुल्म जदों भी अपने हाथों वधे है ओनू मिटाण लई तेरे दे कई मासूम
निजाम बन गए, जबरू बन गए, मलंगी बन गए, ते कदी जुर्म बन के जवान होए, जे जुल्म मटाना चाहे मोहम्मद खान, ते मोहम्मद खान तो मंगा बन जा, मंगा बन जा, मंगा बन जा, मंगा बन जा, जे गले फिर अज तो बाद मोहम्मद खान मंगाई ठेकेदारा मंगाई मंगाई इस शहर में हर साल एड्डा खतरनाक मुजरिम की में पैदा हो जाता है, कदी नैन सुखिया कदी ग्यासा ते हुन बंगा। सर लोकां विच बर्दाश्त मादा ही नहीं रहा, पूरी कौम का ब्लड प्रेशर हाई हो गया, वो तो कार कार कलाशन कोफ है, असी की करिए। तुहानू करना भी कुछ नहीं चाहिए क्योंकि बदमाश मुंडे डाकू चोर ते कातिल तुहाडियां फैक्ट्रियां ने और अपनी फैक्ट्रियां नू अपने हत्थी ताला कौन ला सकता है, मंगा नहीं मर सकता। सर यह इल्जाम साढ़े ते आवाम ने लाता है कि ऐसी मुजरिमा दी पुश बनाई करने। कुछ अरसा पहले जैसा पाए लगन लगा तो उन्हें सवाल होया कि इन्हें शरीफ बाप का शरीफ पुत्र बदमाश किन्ने बनाया, उन्हें जवाब दिता पुलिस ने। अंडरस्टैंड ऐ वेख मंगे ने तेनू की लिखिया। बीस साल पहले तेरे थाने एक पर्चा कटवाया पर तू इंसाफ करने बजाय कातला नु मेरे कतल दे मंसूबे दसे ते मैं मोहम्मद खान तो मंगा बन गया। मेरी भैन दी जंज नु जनाजा बनाने वाले अकबर खान दे पुत्र दी अज जज चढ़ लगी है। इस जज तो पहले मेरी भैन दे कातल सूली ते टंग दवी, जे मंगा मैदान च आ गया ते नवाबपुर दी हवेली च क्यामत तक कोई टोल नहीं बजेगा। सोचे सी एक एक करके सारे पुत्र कत्ल हो जाएंगे या फाये लग जाएंगे, पर की करा दूर दूर तक कोई दुश्मन नजर नहीं आ रहा। साडे हुंदे आ तैनू दुश्मनी पाण दी की लोड़ है अब्बा, हुण ते इक्को सूरत है और तू साडे कल पै जा। अख लड्डू वंड दी गली दे विचों निकला विशाला तेरी डांग टुट जाए। ऐ लो जी लड्डू बड़ा वड्डा मुंह है तुहाडा, ऐ तुसी भी लड्डू खाओ जी, बड़ियां मुच्छां ते बर्फ डिगी है, तू भी खा भाई तेरे नखरा की होना। ए मारो तू। हाय हाय अपने चाचे नु भी दे। की गल तुसी अपने प्यो नु कुछ नहीं पाउंदे। लो जी ऐ ते लाड़ा है ते ऐ की पुहाड़ा है। लो जी तुसी लैण चले हो कुड़ी ते मैं लैण आया मुंडा लम्बे हत्थी।
देगा होर पकाओ है। शुक्रे कोई दुश्मन भर के साढ़े सामने आया है, पर ते दस जवाना 14 पिंडा दे सामने वार करने वाले दे वारिस कितने ने। सब तो पहला अपनी जगीर का चक्कर लाके अना मामा कल पूछे जिन्हें पुत्र मेरे खौफ तो हर मिले तब चले रहना थाने तारा जाके पुछा जड़े बेले मेरे पीछे चक्कर ला ला के बोलते हो गए या मेरे सड़े घर सलाम करके पुछ के मसीते जाना ला इस मैदान मंगा बन के क्यों आ गया। जे मेरी भैन चैनल चनाजा लेके गई सी तो बाद पर दूए दिन तेरे बुए ते चनाजे आन के अकबर खान ते बचेगा ओई चला चंद जगह तवाल पंदा नजर आएगा। ओए अब बोले नाला हली तक बोटी बोटी क्यों नहीं होया। बकवास बंद कर ओदी भी करवाओ। ए दस जान तो बाद नवाबपुर के मालका ने की कीता है। उन्होंने सिर्फ बवास की थी। मंगे ने लाड़े नूं तेरे सामने चुकिया है। ऐसा मंगे ने की चुकिया है? अल्लाह ने चुकिया है। तुसी जिन्नी छेती हो सके पहले पहुंचो। आहो तेनू पता है मंगा कितने वे जो कुछ कहना सी कह लिया जो कुछ करना सी कर लिया उन मेरी बारी है इंशाल्लाह लाला वापस आ जाएगा। तेन किसे लैन नहीं आना इस चलते तेन नहीं मंगया असी इनू पछाण छावे अगे वो जानन उन्हों का काम जाने पता कीड़िया खान गिया मैं क्या मंगया इस पुलिस नू और कोई काम नहीं ये साढ़े मगर ही चली जाती है। और कोई काम नहीं बनने नवा मैं आ गया मंगया तेरी शर्त के मुताबिक कल्ला ते खाली हाथ मैनू ऐसे कलामे पाक दी कसम है साहब मैं जो कुछ किया है सच किया है तुसी ही ना दोवानू कतल कर दो मैं समझांगा इंसाफ हो गया है। यादी साहब कदी मासूम बच्चा अपने तिश्कला में पाक लेके तेरे को थाने च इंसाफ मंगाया सी। मैं मजबूर सा मंगया जे आज भी ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਰੁੱਖ ਨਾਲ ਫਾਇ ਲਾ ਦੇਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਾਂਗਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਲੈ ਜਾਏ ਤੇ ਬਾਕੀ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਚੁੱਕਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਰਹੀ ਆਹ ਮੰਗਾ ਤੇਰੇ ਵਸੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋ ਗਈ। मैं इसे लई तेरे नसन दे सारे रस्ते बंद करके आया मंगया और तेरे मुंह ते मंगे दे कोले दे सुम्मा दी पूरी पैगी साहब हरिया
मंगा बना लिया। अपने आसे पासे तू ते सूर वेख के दस क्या तेरे पठे दी अगतों साडे इंतकाम दा सेक बधिया कि नहीं। जुर्म दी तारीख जिन्हां उन्हां दे जिंदा रहिंदे ने मंगिया जिन्हां ने दुश्मनां दे घर च होके ते हाड़े पा पा के पागल होने वाली औरतां दा इज्जत छड्डिया होवे तेरे पिछे ते हाली कातलां दी कतार है। दो फेरे भी मारने तैनू साडे खिलाफ छपण वाले पोस्टर पुलिसां दी परेशानी पहली बार ते नहीं पैन लगा चाचा दुश्मन इस तरह चुके लिया जिवें इलचू से चुके लिया नहीं पुत्र आडा दुश्मन नाल पुलिस नाल नहीं दुश्मन तेरे तेनू हीरा मंडी मिल सकते ने जा जाके हीरा मंडी सब तो उची ते लंबी ते कौड़ी कंदरी दा नाम पूछ ली आज उन्हें तेरे दुश्मन दी जंज अगे मुजरा करना सी जा पता ते कर मुजरे दा बयाना हाली उदे कोले या वापस हो गया है। उन्हें पता कर लेना मा चाचा क्या कंजरी दे आसे पासे किदा किदा कट है। नीलम नु बार बुला ला जोदा भाई साडे दिलां दी धड़कन बंद हो चली हो सानू मार रहे जोदा भाई नीलम नु बार बुला ए सारे कतल तेरे सिर ते पै जाने नी भाई नीलम नु बार बुला हाले साडा मुजरा जारी है 12 बजे बुआ खुले ते आ जाए फिर सोचांगे तेनू बयाना वापस करन दिया शर्ता की ने शरत 12 बजान दी है ते फिर देख ले असा 12 बजा देते नहीं। जे इस तरह वक्त बदल सकता ते किसे ते कदी पूरा वक्त ना आंदा। थले उतर जा
ਪਾਰਾ ਕਦੋਂ ਵਚਨੇ ਨੇ? ਐ ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਜਾਣੀ ਆ। ਮੈਂ ਚਾਹਾਂ ਤੇ ਵਕਤ ਦੀ ਸੂਈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਚਾਮ ਕਰ ਦਿਆ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮੰਗੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਲਕੀਰ ਖਿੱਚ ਦਿਆਂ ਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਾਰੇ ਚ ਲਾਟੂ ਵਾਂਗੂ ਘੁੰਮਦੀ ਰਵੇ। ਮੇਰੀ ਤੇ ਆਪਣੀ ਇੰਨੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਏ ਕਿ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੇਰੀ ਬਾਂਹ ਕਿਸੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਮਰਦ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨੂੰ ਰਹੀ। ਇਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਮੰਗੇ ਦੀ ਯਾਦ ਬਣ ਕੇ ਤੇਰੀ ਇਸ ਬਾਂਹ ਤੇ ਰਵੇਗਾ। ਅੱਛਾ, ਜੇ ਇਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹ ਬਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੇ ਫੜ ਲਈ ਤੇ ਫੇਰ ਇਹ ਬਾਂ ਲਾ ਕੇ ਸੁੱਟ ਵੀ ਦੇਵੇਂਗੀ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਵੇਗਾ। ਮਖਮਲ ਵਰਗੀ ਬਾਂ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਸੋਨੇ ਦਾ ਚੂੜਾ ਰੱਬ ਨੇ ਚੰਦ
कंजरी नू वेख के अपने कान पीछे वीरान कबरा नू भुल गया मंगिया तेरे पैरों च डिग है पीछे हटन वाले नू अपना आप दे वखा नीलम सानू याद रखी ना रखी पर ना याद जरूर रखी नी नवाबपुर दे वारस इस कोठे ते नहीं आने चाहिए वक्त ते सुई जाम करन वाला हां मेरी बात है कते ना मिटन वाला निशान पान वाले ते दुश्मन ते अपने कार्ती कान तक नहीं पहुंचने चाहिए मेरा कोठा ते नवाबपुर तो बहुत दूर है कमाल पल्दी अग्नु भूख मारियो और तेरे कोठे ते सिर्फ कत्ला दिया खबरान गिया जे सुने ते समझ लवी मंगे ने तेनु सलाम भेजे मैं फिर मंगया असी तेरे सलाम दा इंतजार करांगे मंगा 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 हर कातल ओदी छत थले हर मफरूर दे हाथ थले कोई वारदात ऐसी नहीं जिदे च मंगे दा हाथ नहीं कोई जुर्म ऐसा नहीं जिदी जड़ मंगा नहीं क्या इस इलाके च जंगल दा कानून राज हो गया है या मंगा कानून तो बारातर हो गया है सर कोई बहाना करन तो पहले अपने ज़हन च जरूर रखना ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਕੀਮਤ ਤੇ ਮੰਗਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਮੰਗਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਨਵਾਬਪੁਰ ਦੇ ਵਾਰਸਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਲਾਵਾਰਸ ਸਮਝ ਕੇ ਕੱਲਿਆ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਸਰ ਇਸ ਮਫਰੂਰ ਨੂੰ ਫੜਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਮਹਿਕਮੇ 'ਚ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਡਿਪਟੀ ਉਮਰ ਖਾਨ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹੋ ਫੌਰਨ ਮਿਲ ਕੇ ਰਿਪੋਰਟ ਕਰੇ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਲਈ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਜਾਨਵਰ ਨੇ ਸਾਡਾ ਜੀਣਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ मंगे दी फाइल है ते मैनू मंगा एक हफ्ते दे अंदर अंदर अपनी अखां दे सामने चाहिदा है सर फाइल अपने कोल रखो ऐसे ही कि फाइल में पढ़ चुका हूं फिर मंगे नू मैं नहीं फड़ सकता एदा मतलब है मंगा जो कुछ कर रहा है जायज है नो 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 नॉट एट ऑल सर जुर्म है पर मेरा कहने का मतलब है कि ਇਹਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਡਿਪਟੀ ਆਸ਼ਿਕ ਹੈ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਮੰਗੇ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਜੁਰਮ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਮੰਗੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਡਿਪਟੀ ਆਸ਼ਿਕ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰੋ ਕਿ ਮੰਗੇ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਜੁਰਮ ਮਾਫ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਜੀਉਣ ਦਾ ਹੱਕ ਦੇ ਦਿਓਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨਾ ਵਾ ਕਿ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਮੰਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਏਗਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬਾਏ ਆਏ ਜੀ ਮੁਲਜ਼ਮ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਮੁਲਜ਼ਮ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਜਿਸ ਦਿਨ ਆਈ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਆਈ ਜੀ ਕਹਿਣਾ ਉਸ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇਰੀ ਵਰਦੀ ਲਵਾ ਦੇਣੀ ਬਾਏ ਸਵੀਟ ਮਦਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਅਫਸਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ ਅੱਜ ਐਡੀ ਸਵੇਰੇ ਘਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਗਏ ਅੱਜ ਕੋਈ ਮੁਜਰਮ ਮੱਥੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ
मुजरिम दे पीछे ते जान ले। मैं जल्दी आया मामा जी। आई जी साहब ने मैनू मंगे दे पीछे ला दिता। पर ओदे पीछे ते सारे सूबे दे पुलिस लगी हुई है। पर फड़ना उनू सिर्फ तोड़े शेर पुत्र ने, सिर्फ तोड़ी दुआ दी जरूरत है। जा फिर, तेन तेन तेरी माँ दी दुआ है। रब करे तू बाहर निकले ते तेनू चांदे ही मंगा मिल पे। ਕਿਹਦੀ ਡੋਲੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆ ਵੜੀ ਏ? ਡੋਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਆਈ ਏ ਚੌਈ ਸਾਹਿਬ। ਜੇ ਵਹੁਟੀ ਵੇਖੋਗੇ ਤੇ ਆਪੇ ਹੀ ਸਮਝ ਜਾਓਗੇ ਕਿ ਡੋਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਕਿਉਂ ਆਈ ਏ। ਵਹੁਟੀ ਵੇਖ ਜਮੀਲਾ, ਅਸੀਂ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਕੁੰਡ ਚੁੱਕਦੇ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ। ਅੱਬਾ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਉਹਨੂੰ ਏ ਜਿਹਨੂੰ ਮੰਗੇ ਨੇ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਏ। क्यों आई हूं दसन ले डोली च बाहर भी आ जा जेबो। अबा ए तो मर चुकी है। ओए पुत्र दी मौत ने साडे लक च वल नहीं पाया। ए पुस्तल है सदमे नाल क्यों मर गई है? गोली मारिए चाचा। ऐते सारे शगन मैं पूरे कीते ने, इसलिए कह मेरा वादा भी सी ते मेरा फर्ज भी सी। पर एनू गोली मारन दा तेनू किन्ने हक दिता चो? मैं ताड़ी तरह दाग लुआ के जिंदा नहीं रह सकता, इसलिए भी नहीं रह सकता। मेरा दुख ताडे तो बड़ा, मेरी दहशत ताडे तो वध। आज तो बाद ताडा कोड़ा मंगे वालों मुंह ना करे, कोई ना अपना दुश्मन ना समझे। और जो मफरूर का दुश्मन है, दुश्मन है। ਸਾਨੂੰ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਆਰਡਰ ਮੰਗਿਆ, 14 ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇਰੇ 14 ਟੋਟੇ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾਣੇ ਨੇ ਤੇ ਸਰੇ ਆਮ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ ਨੇ। ਮਜ਼ੇਦਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਏ, ਇਹਨਾਂ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਯਹੂ ਯਹੂ ਖੰਗਿਆ,
कंजरी साढ़े कतलों ने खड़ाक उड़ीक रही है, जा उन्हें जाके कह दे मंगे ने तेन पहला सलाम भेजा। ले तू इथे खलो ते मैं कंजर खाने जाना। इंजन बंद हो गए नवी पुजारो की गल है। मैं क्या उस्ताद तू भी बड़ी कलेजी की बोटी सिर ते पाई हो, बाहर इलां कठिया हुई उन्होंने सड़े वास्कट चौके लै जाने ते फिर चीर चीर ਉੱਠੀ ਰੰਬੀ ਵਕਰਾ ਮੂਹੇ ਡੱਡੂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੌਜੂ, ਅੱਜ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਖੁਸ਼ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵਾਂ, ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਖਬਰ ਤੇ ਪੜ। ਕੀ ਖਬਰ ਹੈ? ਨਵਾਬਪੁਰ ਦੇ ਕਿਰਾਏ ਦੇ ਕਾਤਲ ਮੰਗੇ ਨੇ ਸਰਾ ਮਾਰੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਮੇਟੀ ਕੁੱਤਾ ਮਾਰਦੇ ਨੇ। Thank you.
सर मंगे ने तुहानू पहला सलाम भेजिया सर उदा दूसरा पैगाम यह सी कि जे मेरा पिछा करेगा तो इस तरह तेरी लाश तेरी मां दे घर पहुंच जाएगी कि साड़ी मां वली नहीं ते वली तू कट भी नहीं उन्हें कहा सी कि तेनू मंगा जानिया ही मिलेगा और तेरी मां ने ठीक ही कहा सी तू कौन है मैं मंगा अलेनू एने भी साड़ियां बड़िया रात दिया नींदरा आराम कीती हुई ने पर सारा असला जड़ा है मंगे लिए बचा के रखो मैंने मुस्किन क्यों डराण डे दे नाल पर मैं मंगा नहीं कौन है तू मैं मुखबर हां मुखबर चढ़ दे मैं साडा ही बंदा है तू मंगा फड़ा सकना है और साहब जी मैं मंगा बखा सकना फड़ा नहीं सकता और बड़ी पैड़ी शह है सिर्फ बखान दे 10 लाख कैश दियांगा माल किथे हिसाब मंगा किथे वे समझ ले साहब के मंगा तेरे सामने खलोता है ते तू समझ ले माल तेरी जेब च है तो फिर छेती नाल जेब ढीली कर जी बार कर ते मंगे तक तेनू मैं ला चलना तू मंगे नु वेख्या है जी क्यों जी मेरा मतलब है कि ओदा हुलिया की है अब बहुत अच्छा स्के नाल है किधरे ना वे ऐसे चक्कर इस मंगे तो हाथों बैठे दलिया साहब मंगा तेरे सामने आ जाएगा पहले वादे के मुताबिक 10 लाख ते है 10 ओदे नाल बंदे किन्ने ने सोने रब तो बात सिर्फ तू ओदे नाल है साहब की मतलब मतलब है कि मंगा तेरे सामने खलोता है सुने तू बड़े दावे करके आया कि मंगा पाल लेगा शराफत नाल हथकड़ी पाले मैं भाई ते शक्ल रगाड़ दियांगा शक्ल इस तरह बिगाड़ी दी है ਸਾਡੀ ਮੌਤ ਆਪਣੇ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਸਮਝ ਇਹਦਾ ਫੜ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਿਆ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਤੱਕ ਦੇ ਆਖਰੀ ਮੁਜਰੇ ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੈ ਗੜੀ ਲੋਕ ਹੋਏ ਮੁਜਰਾ ਕੀਮਤ ਮੌਤ ਇਹ ਸਭ ਕੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਕੋਈ ਗੜਬੜ ਲੱਗਦੀ ਚੱਲ ਵਾਪਸ ਚੱਲ ਛੇਤੀ ਕਰ ਗੁਰੀ ਮੇਰੀ ਤੇ ਜਾਨ ਤੇ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸੀ ਇੱਕ ਜੋੜਾ ਤੇ ਇੱਕ ਜੁੱਤੀ ਖਰੀਦਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਦੇਰ ਓਹੋ ਮਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਹਾਲੀ ਟੈਕਸੀ ਚੋਂ ਉਤਰੀ ਨਹੀਂ ਸਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਟੈਕਸੀ ਚ ਮੰਗਾ ਆ ਬੈਠਾ ਹਾਏ ਮੈਂ ਮਰ ਗਈ ਖੋਰੇ ਉਹਨੇ ਕਿਨੂੰ ਲੁੱਟਿਆ ਸੀ ਇਹ ਮੈਨੂੰ 10 ਲੱਖ ਫੜਾ ਗਿਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਛੀ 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 ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਇਹ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਮੁਜਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਹੈ
की मतलब? मैनू की पता होवे मां, पर वो मैनू इंज वेख रहा सी जिवे वो मैनू पहले भी जानदा होवे। ये सारी उस मुजरिम की चलाकी है। तू ये पैसे मैनू दे, मैं पुलिस नू आप जाके देनी हूं। मैं भी नाल आऊंगी। वाह वाह वाह, शुक्र है जिंदगी उमर खान नू भी अखा ते असला वखान आला मिलिया। इंस्पेक्टर। यस सर। ओदे प्यो दा नाम की है? सर सानू की पता हो। इंज लगता है जिवें मेरा रिश्तेदार है जी। एना बहादुर, एना जहीन ते एना चालाक सिर्फ साडा खून ही हो सकता है। सर वो चंगा ताडा खून है, घर आके ताडे कोलों 10 लाख रुपए लै गया। लैते गया ले जान दियो, पर हजम किवें करेगा? डिप्टी पुत्र, कोई मंगे ना दा मफरूर मेरी तीनू 10 लाख रुपया दे गया। ले डिप्टी पुत्र, एहो जी हराम दी कमाई असी नहीं खा सकते। मंगे नाल तेरी तीदा की ताल्लुक है? हाय मैं मर गई। मेरे ते फिटे मु तेरा। मेरा मंगे नाल की ताल्लुक हो सकता है साहब जी? ओ शायद तुहाडे अगे लग के दौड़िया सी। हाँ ओ तुहाडे अगे लग के दौड़िया सी, मैं हाली टैक्सी चो उतरी नहीं सा ते ओ फौरन आके टैक्सी च बैठ गया ते मेरे हाथी च नोट फड़ा गया। मैं हकी बकी रह गई। उन्हें मैनू ए भी कहा सी कि ऐ तेरी जिंदगी भर दे मुजरियां दे पैसे ने। इंज लगता है जिवें मेरी धी की शक्ल किसी तवायफ नाल मिलती है। तू ठीक कहनी है, तू अपनी धी की एक तस्वीर थाने पहुंचा दे। इंस्पेक्टर। यस सर। तू उस तस्वीर नू अखबार छपा दे ताकि मंगा उस तस्वीर नू वेखे ते एदे कार उदा बदला लैन लई पहुंचे ते मैं उन्हों एदे कार तो कब्रिस्तान पहुंचा दिया। मंगा साहब, मंगा साहब, मंगा साहब, ऐ की हो गया पंगा साहब? ओए की गल है? ऐ खबर पढ़ जरा। ओए ओदी तस्वीर अखबार च किस तरह आ गई है? ऐ तस्वीर ना वेख, खबर पढ़। नी लंबाई ने तेरा 10 लाख रुपया डिप्टी उमर खान नु दे दित्ता ई। ऐ किस तरह हो सकदा है? जड़ी चुर सारा दुश्मन नहीं कर सकता। और सारे सजा ने किवें कीती है? ओ कंजरी है पुत्र, कंजरी ते कानून ते इतबार करने वाले ने अक्सर धोखा खाता है। जरा डिप्टी उमर खान का बयान ते पढ़, उन्हें हिक चौड़ी करके अखबार वाले नु दसे है तू ओदी दहशत तो खौफ खा के रकम वापस करे। वेचण वाली ने मंगा वेचे एक भी कोठे समेत तेरिया नजर नाल नजर टकरा के उन्हें पहचाना। ए मेरी आदत नहीं, बदबخت सी। तेनू अपना समझ के तेरे ते इतबार करना मेरी इंसानियत नहीं, बेवकूफी सी। पर मैं तू कदी लड़ी दाव की है जिदे पहले तुंगरू वेख के भी मंगे ने तेनू रब कोलों मंगे ते बार बार मंगे है। ਨਾਟਾ ਦੀ ਸ਼ੰਕਾਰ ਤੇ ਨਚਣ ਵਾਲੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਨਸਲ ਦਾ ਵਾਰਸ ਬਣਿਆ, ਪਰ ਤੂੰ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਮੇਰੀ ਮੁਖਬਰੀ ਕਰੇ। ਤੇਰੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤਾਸੀ। ਇਲਜ਼ਾਮ ਪੇਸ਼ ਸਾਰੇ ਨੇ ਮੰਗਿਆ, ਪਰ ਰੱਬ ਦੀ ਸੌ सारे दे सारे झूठे ने, झूठे ने, झूठे ने। अखबार ने तेरी असलियत का दस दिती है, मैं तेरे तेरा अंजाम दस के जावांगा। कंगरू बन के नचना शुरू कर देने दौड़ती कर नचती रहो, जब तक नचती है नचते तेरिया हड्डिया सुरबानी बन जांदिया। ए तेरी सजा नहीं सदा
सदके अज यार नू मनावारी जाना यार नू मनावारी जाना मंजर दस रहा है कि मेरा तीर ठीक निशाने ते बैठा है। तू इस गल का फायदा उठा लेता सी कि मैं तेरी शक्ल नहीं सा जानता ते मैं
ऐस गल का फायदा चुक लिता है कि तेरी ऐस मशूक की शकल एक शरीफ कुड़ी नाल मिलती है। तू जिन्हों 10 लाख फड़ा के गया से, ओ नीलम भाई नहीं, ऐदी हम शकल सी। इल्जाम ढेर सारे ने मंगया, पर रब दी सौ सारे दे सारे झूठे ने, झूठे ने, झूठे ने। अपने मशूक नाल कोई गल करना चाहे ते कर सकना, ऐस लई के एदे नाल है तेरी आखरी ते फाइनल मुलाकात है। तू सानू माफ कर भी देवे ते असी अपने आप नू माफ नहीं करना नीलम। इना खून तेरे पैरों चो नहीं डुलिया होना जिन्ना मेरे दिल चो रिस रहा है। इका ना हो मंगिया तेरा साडे ते इना गुस्से होना साबित करता है कि तू तू सानू अपना समझना है ते अपने नू हर कीमत राशि करना पैदा है ते ऐसी नाच के यार मनान वाले भुले शाह तू सीखे। मंगिया एनू ए भी समझा दे कि कोई चंगा जिया वेख के निकाह भी कर लवे। तो दिल च नफरत भी पाल ले मुनाफका, मैं तेरा भी मार देंगा। ओथे ही खलोता रवि मंगिया, नहीं तो मैं तेनु गोली मार देंगा। टोपी सिर से आ जाए ते सिर च सरिया नहीं आ जाना डिप्टी, अपने मुश्तंडिया समेत पौड़ियां तो थले उतर जा। होश कर भाई, मेरा नाम डिप्टी उमर खान है। तीन फुला वाले नु ते मैं कदी पानी भी नहीं पियाया डिप्टी, तेरे जे ते सिर्फ फोन करा ते मुतल हो जाने ने। मैं कहनी हां इत्थों चला जा। याद रखी मंगिया, तूफान ने अपना मुंह मोड़िया है पर एदे जोर च कोई कमी नहीं आवेगी। जिगर हुन जिथे जाना ही टुर जा। तेरा एहसान अपनी था पर मौत मैनू केरा पाके खलो गई नीलम। घबरा ना मंगिया, मैं इस कोठे दा चोर दरवाजा जानी हां, आ मेरे नाल। एथे रुक जा मंगिया। मैनू यकीन सी कि बदमाश बदला लेन लई ऐस बुए ते जरूर आवेगा। जे मैं आई गया ते फिर यकीन कर ले डिप्टी, ऐस बुए पीछे मेरे खिलाफ कोई देर ली गली गली फिर के इको गल करेगी कि मैनू माफ कर दे मंगिया, मैनू माफ कर दे मंगिया। ते मेरी गोली तेरे सिर दे बहुत नेड़े वे मंगिया, अपने आप नु मेरे हवाले कर दे। मंगा किसे मजार दी मन्नत नहीं, जिनू तू मंगे ते तेरी दाढ़ी चंडी के पुलसन कार रस दिया कर। आज तेनु दसा के पुलस मुकाबले दा खलास किवें करी दे।
मैंने इंज लगे गोरी जिम्मे किसी ने मेरा कलेजा फाड़ दिता। बाहर किधर जा रही है? बाहर से पुलिस मुकाबला हो रहा है। नहीं पुलिस मुकाबले तो मफरूर कर देने, मौत मानू क्यों मार रही है? छोड़ दे मैनू। मां पछाण मां, मैं तेरे सारे घर की धुआ चो बचने वाला मोहम्मद खान मां, तेरा पुत्र। मां दे पुत्र? तेरा कसूर नहीं। बंदा मौत दे मुंह च आवे ते उन्हूं मां जरूर याद आ जाती है। चुप क्यों कर गई है मां? पुत्र तेरा तेरे सामने खोता है, हाली तक तेरे खून ने छल क्यों नहीं मारी मां? वे पुलिस दे केरे वेख के मौत तो बचन ली मैनू मां कहने बिगड़ता। वे तेरे जैनू ते सक्की मां भी पुत्र कहंदिया होया शर्मांदी होवेगी। तू मैनू कली ते कमजोर समझ के मेरे बुए ते खिचिए। मेरे पीछे पीछे आ जा साहब, आज मैनू गली गली तक के मारती हुई थाने लेके जावांगी। चल वे, चल वे, नस जा मोहम्मद खान, नस जा। मैं तो तेनों उस वेले पछाण लिया सी। नस जा, तेनों मेरी सोई, नस जा मोहम्मद खान, नस जा। जल्दी कर वे, जल्दी कर। वे मंगा जमन वाली मां नु जड़ा माई कवे ओदी ऐसी दी तैसी। मां दी दुआ नाल होवे तो पुत्र नहीं मर सकता। मेरी कंड पिछे पुत्र हो तो क्यों मर सकता है? हुन कानून जाने ते मां। सवाल दौरान दादी ते नहीं, लेकिन तैनू दूजी ते आखरी बार पूछना वहां के मंगे नाल तेरा केड़ा रिश्ता है के तू ओदी मौत दा मुंह अपने वल मोड़ लेता है? ओ मेरा सक्का पुत्र, ते फिर तू उदों तक इत्थे बैठे रहेगी जदों तक तेरा सक्का तेरे सामने नहीं आ जाता। तैनू एक मां नू थाने च लियांदिया शर्म नहीं आई? मां ते इस दुनिया च कोई है जिन्हें मैनू जमिया है। जे उमर खान वर्गा पुत्र तेरे कार हुए ते उनु कहो तैनू इथों आके ते उठा के वखा। ओए जम्मा दा पुत्र है और मेरे मां नु बठा के वखा। जदों तेरे ते पुलिस मुकाबले दा पहला फायर होया बैठन दे बजाय हमेशा लाइट पवेगी। मंगे दी माई तेरे वर्गे मंगे दी नहीं, तेरे अपने पुत्र नु गोलियां दे केड़े च बैठेगी ते डिग पवेगी। चुप।
जी इज्जत जाना है ते तू अपना सिर मेरे पैर ते रख और तू भी अपनी मां की इज्जत जाना जैसे तेरे मेरी मां नु इज्जत ते अदब नाल वापस छड़ के आए जिते लेके मेरी मां मेरे कब्जे से मेरी पहली शर्त है जब अपनी मां की जिंदगी चाहना है तो मेरी मां नू ना लेके मेरे पीछे पीछे आ जा तो मेरी तो ही शर्त है कि कलाई ते खाली आता ही मैं ते मार दियांगा ठहरो तबादला कितने होएगा ए मदान मेरी मां से बुए अगे लगेगा ओए सर की फैसला किया मेरी जीप कडो वादे दे मुताबिक तेरी मां ले आया वा मंगया कल्ला ते खाली हाथ पर तेरे मोड़े नाल मेरी मां क्यों नहीं तेरी मां तेरे घर डिप्टी मैं तेरी इतना कमजोरफ नहीं के मदान चित्रली मावा चुक लवा मैं तेन सिर्फ धमकी दिती सी डिप्टी इसलिए कि मैं यकीन सी तू अपना कन नहीं देखना कुत्ते पीछे ना सुटना कोई गल नहीं मंगिया डर जा पर याद रखी रस्ता किन्ना भी लम्मा होए ओदा सिरा जरूर होंदा है आज नहीं ते कल तू मेरे शिकंजे जरूर होवेगा तू मेरे साथ पीछे दौड़ते दौड़ते रह जाएगा साहब इस दौड़ तेनु कदम कदम ते नवाब पुराने दिया कबरा मिलन गया आमा चौधरी साहब तुहाडे लई दूजी बुरी खबर ए वे कि मंगा ना ही सिर्फ मफरूर हो गया है बल्कि ओदी मां भी जिंदा है ताली वार साढ़े कटे हुए किसे मुर्दे ने अख खोली अकबर खां एती होर चंगा होया लाला मंगे दी संगी ते नो रख लई एक मोरा मिल गया है जाओ पता करो ओदी मां दा घर किथे वे पता नहीं इस वेले कौन इन्नी रात वेले आ गया पुत्रा तेनू इस वेले इत्थे नहीं सी आना चाहिए तेनू नहीं पता इस घर नू 24 घंटे पुलिस दा पहरा रहिंदा है एक सवाल ने ते मैनू सूले ते तंग दिता मां ओ सूली साडे गल च पा के आप सुखी हो जा मां सबके दस की सवाल है तेरा ओ सवाल तेरी कंड पीछे सुता होया मां दस ए गोरी कौन है ते नीलम बाई दी हम शक्ल क्यों है ए लखी दी तीए पुत्रा तू शायद भूल गया ओ दिया दोवें तियां हम शक्ल सन कितरे अज दी कंजरी करमा मारी लखी दी दूसरी ती ते नहीं जाके पता कर पुत्रा तकदीर दे ठेडे खांदी खांदी कोठे ते पहुंचन वाली गोरी दी भैन ते नहीं ए गया किथे वे मेरी अखां च अज इक सौ इक तवाल ने नीलम
पर जवाब और सवाल था तेरी मां को ले आधा तक अपनी जबान भी बंद रख अपने कोठे का पूरा भी टोले ते आप भी किसे कंधे पीछे होके खड़ो जा के गाले मंगिया जदो भी आना है अपनिया सुनाना है ते अपनिया मनवाना है पत्थर दी है मूर्ति सिर्फ वेखन ली अपनी बनाई हो मैं तिया जा पत्थर होके थे पहुंचे वा तेनू वेखना ते पीछे कयामत नजर आंदी है तेरे वल कंड करना ते अगे कयामत दिसदी है जिन्नी छेती हो सके अपनी मां नू सामने ले आ नीलम एनालो मेरे सबर दा पैमाना टूटे ते अपने सारे असूल भुल जावा प्यार दा मौका ते दे मंगिया जदों तक मां बाजारों वापस नहीं आ जांदी ए बाप फड़के नेड़े ते हो बोलो जा नीलम तू कुछ और समझ रही है ते मैं कुछ और
ਨਵਾਬਪੁਰ ਦੇ ਵਾਰਸ ਛੱਡ ਗਏ ਸਨ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਾਰਸਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਗਮੇ ਸ਼ਿਰਕਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤੀ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਡੀ ਹਰ ਖੁਸ਼ੀ 'ਚ ਨੱਚਦੀ ਰਹੇਗੀ ਇਹੋ ਇਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹੋ ਸਾਡਾ ਇੰਤਕਾਮ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਆਪਣੇ ਬੇਗਾਰ ਪਿਓ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲਈ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਉਹਨੇ ਮਰਨਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਤੇਰੇ ਚੀਰ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਕੀ ਨੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਖੌਫ ਤੋਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਮੰਜਾ ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਸੀ ਅੱਛਾ ਜਿਹਦਾ ਸਿਰ ਲੈਣ ਲਈ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਗਏ ਨੇ ਉਹ ਮੰਗਾ ਤੂੰ ਹੀ ਜਿਹਨੇ ਤੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦੇ ਬਾਲ ਤੱਕ ਮਾਰ ਦੇਣੇ ਨੇ ਤੇਰੀ ਬਦਬਖਤੀ ਐਵੇਂ ਮੰਗਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਉਹ ਛੱਤ ਤੇ ਠਾਣ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਮਫਰੂਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮਲਕੁਲ ਮੌਤ ਵੀ ਪਨਾਹ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਮੈਦਾਨ ਚਲੇ
पिछे एक कोठा नहीं जरा कभी तेरे प्यो ने आबाद किया सी अज मैं करांगा अकबर खान आवे तो उन्हें दस देना है जे उन्हें अपनी तीदा मुजरा वेखने ते मेरे पिछे पिछे कोठे पे आ जावे अज किते पैरां दे कंगरू इते पैरां चाल लगे ने एनू मैं कोठे ते दसांगा जे तुम्हें ओह किया जो उन्हें बेगैरता ने किया सी ते फिर बीच ते उन्हें बीच की फर्क रह जाएगा मैं हाथ ते बदले हाथ ते लत बदले लत लेंगा गैला नहीं बे खुशी काफी है कि मैंने मेरी गुआची हुई नू मिल गई है मेरे लिए हो दुख न काबले बर्दाश्त है माँ के मेरी नस्ल दाग लगे वे चून जो क्या मेरी छत ले आके ए दाग भी तुल जाएगा एते पैराश कुंगरू बचे ते मेरा ए दुख भी दूर हो जाएगा एते पैराश कुंगरू बन लेगा ए मेरी ती ए मंगिया माँ जे मेरी इनू कंजरी बना सकना है ते फिर हुक्म कर वे इनू कुंगरू मैं अपने हथी बन देनी हां जा टुर जाती है असी दुश्मन दी धी नू इज्जत तो वध होर देवी की सकने हां जा मेरी धी अंदर दी अग ते उबाल दा अंदाजा ते कर मंगया बड़ाइया तू मार दिता सी ते पैर मैं आप मार दिती सी ते आखरी कतल तेरे कदमा च पे आए सोच ते सही इन्ना दा हिसाब शुरू कित्थों होवेगा ते खत्म किते करांगा तेरी चली सिर्फ एक कफ्ते का हिसाब है ते मेरे सीने च भी असर अज तक भी सरदा रहेगा ये आग नहीं बुझेगी दावे ना कर मंगिया बाहर कर तू नीलम नु लेके घर चल मां इस कोठे ते नीलम दे नचन दा कफारा एनु कतल करके अदा करना Thank you.
علیکم السلام، دوزخ الحرام جنت المقام۔ اکبر خان، بھلے تے صرف قیامت دا نقشہ بنایا محمد خان، قیامت علی برپا کرنی ہے، تو کی کیتا ہے یاد کرتا جا، اسی کی کرنا ہے دیکھتا جا۔ یاد کر، کدی اسی تیرے گھر نو کھنڈر بنایا سی، اور آج آج کوٹھا بناواگے۔ ماں تکے گی، منگ نچے گی، منگا تڑپے گا۔ ہاں، گاردا دے گھیرے چ ماں نو ٹھار والیا، اج میرے پیراں چ بیٹھی ماں نو کون اٹھائے گا؟ ہے کوئی مائی دلال؟ مارکا، ایس ماں دا دوجا پتر مارے گا۔ منگا ایس ماں نو قانون دے پیرائش برداشت نہ کر سکے، تے میں نو ایک قانون شکن دے پیرائش برداشت کر لوا، میری بھی ایسی دی تیسی تے تیری بھی ایسی دی تیسی۔ جرم دی حد شروع ہوندی ہے منگیا، تے جرم میرا پیو بھی کرے تے نہ کرن دیا، تو تے صرف برا ہے۔ جہاں برا پیو تے پین دا قتل پھول جائے، دشمن دے پیرٹ بیٹھی ماں دا مقام پھول جائے، اونوں میں برا نہیں مندا۔ رک جا منگیا۔ عمر خان، بے سانو ماں دے ملن دی خوش کبھی سنا کے آپ ماں دے منگے لی موت بن گئے۔ اے میرا فرض ہے، ایسے ہی فرض نو پورا کرن لئی تے میں ایسے ہی بوئے تے ماں نو پہچانن تو انکار کیتا سی۔ پر ماں نو پہچانن تو بعد کافر کیا ہوندا ہے؟ کمبخت کافر کیا ہوندا ہے؟ لکھیے تو ملی نہیں ہے تے کس موڑ تے؟ کہ مینوں سمجھ نہیں آتی کہ تینوں دوجے پتر دے ملن دی خوشی چ مبارکباد دیا کہ پرانا پرادی دشمنی تے افسوس کرا۔ جنہیں بھی سالاں دے پچھڑے ملا دیتے نے، وہ اے دشمنی بھی مکا دے گا۔ لکھیے تو اگاں ود کے ساڈی کنڈ پیچھے تے ویکھ۔ لکھیے تو سانو ایک پتر ملایا ہے، اسی تینوں
तेरिया तियां दी जोड़ी देने आ। नी अग्गे वध के एदी हिक ना लगो ना सुनियो, ए ताडी सकी मां जे। ओथे रुक जाओ नी, वे सानू आई जी समझण वाले आ। अज मैं तनु हुकम नहीं, हाथ जोड़ के तेरे अगे अर्ज कर दिया, वे मैं उदों तक अपनियां तियां वल कढ रखांगी जदों तक तू अपनी मां नूं मंगा नहीं लिया देंदा, मंगा नहीं मोड़ के लिया देंदा। ख्वाहिश है कि मैं मंगे नू मार दिया, साड़ी आई जी की जिद है मंगा मंगे की मां नू दे दिया। ऐ सोच के परेशान हो गया वा गोरी, किधरे इस इम्तिहान च फेल ना हो जावा। तू परेशान ना हो,
मेरा ईमान, वो भी मां ने एक बारी हाथ चुक के आसमान वल मुंह किया ते मंगा मंगा अपने आप मां को पहुंचेगा। सामने आए बुजदिले, कुछ पार करके हाल ही तेन सिर्फ मैं दस्या मंगया किदा तेरा वार पुलियावा ते ना अपना पैर पुलियावा। तेरा कसूर नहीं है, निजाद आलम होवे ते मरण वाले नूं अपना माजी याद आ जांदा है। जा जा के नवाबपुर दे मालकां नूं खुशखबरी दत्ते के मेरी पैंट दे चांजी बुला के रखण, मैं मंगे दा मुर्दा लेके पहुंच लिया वा। चार चार मिला तू 14 पिंडा दे चौधरी पहुंच गए ने, पर हले तक अच्छू मंगे दी लाश लेके नहीं पहुंचया। जा पता करो किधरे उदा मुर्दा दफनान कब्रिस्तान ते नहीं पहुंच गए। बाबा जी ऐ जनाजा इना वाजिया लियों दे घर आया है। चलो अल्लाह इना नु सबर दी तौफीक अता फरमावे। अकबर खान आ तेरे जवाई नु उस मंगे ने बिल्कुल ही खो देता। अकबर खान जी जदों मंगे ने मैनू तुहाडे जवाई दा जनाजा भेजा ना तो ये कह रहा सी कि तुसी मौलवी साहब अपना वजू ना तोड़ना, इसलिए कि शमा भैन भैन तक अकबर खान के सारे टब्बर के जनाजे पलाने ने। हुण अकबर खान जी तुसी मैनू दसो कि मैं अपना वजूद तोड़ दिया या शमा भैन का इंतजार करा। सानू भी पता लगे भाई जनाजा सोलो पढ़ाने या सारे जनाजे कोरस च पढ़ाने ने। तुहाडी ऐसी दी तैसी, और तुसी शाम तक जाना भी चाहो ते तो नहीं जा सकते। जनाजे वाकई उठणगे पर किते किते उठणगे, ए तुहानू डुबलाना सूरज दसेगा। आओ मेरे नाल। की कर रहा है मौलवी? मंगया तू मेरे तेरे ते तू खूब आया से अकबर खान ते तेरे कर फेरा मंगे दा भी याद रहेगा।
नहीं छड़ांगा पल्लो आज मैंने। और मेरी दाढ़ी कौन ले गया? सर्वस होन गई है हुने ही आ जांदी। ऐतराज बीमार का खजाब दी मशहूरी। पल्लो तू वो बच्चा है जेड़ा अद्धा प्यो ते गया ते अद्धा मां ते नहीं दादे ते गया ते अज मेरे काली है मेरी तो चिट्टी दाढ़ी सी माफ करी यार कोई गल इस तरह चले ते और किस तरह जावा दिहाड़ी ते लै जा क्या सी ना ये मौत ते मफरूर नू मैं कदी बर्दाश्त नहीं किया क्या याद ही ना जद तक मेरे दुश्मन जिंदे ने मंगे ने नहीं मरना मंगे नू इस तरह मारेंगे मंगिया तेरा मुर्दा वेखन वाले भी मर जाएंगे। ना कानूनियत ते सगे भी इन्होंने करन दिती ते बैरियां नू की भी करन दियांगा सारिया ने अकड़े ला दियो ते लै चलो नाल ते एदे दोवें दूसरे पुत्र भी गिरफ्तार करके थाने लै चलो वाह परी सरकार तेरी शान ते ऐसी ये जगह तेरे ते मान करे फांसी दे फटे तो बड़ी हो जाता है मैं तेरे बुए ते आके फांसी दे फटे वल जा रहा वहां ना मेरा मान रखे ही ना अपनी शान वेखी हूं मैं
मार दे। सर गोली नहीं चल रही, असला बेकार हो गया। कोई गल है, वाह बड़ी सरकार, मेरे वीर नो बड़ी खूब कीता है। किसे भी खुदा सुन लेंदा है, किसे भी बड़ी इमाम सरकार सुन लेंदा है। मैं किड़ी बदनसीबा, मेरी तो नहीं सुनदा। तू की सोना ना जानी है, thank you.
ਵਾਲਾ ਤੇ ਹਵੇਲੀ ਚ ਕਿੰਨਾ ਫਰਕ ਹੈ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਰਚਾ ਕੱਟ ਕੇ ਰਿਮਾਂਡ ਲਵਾਂਗਾ ਇਹ ਸਿਰ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਵਾਲ ਸੌ ਸੌ ਡਾਂਗਾ ਖਾ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਡਿਪਟੀ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਡਰਾਵਾ ਆਪਾ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰੀ ਅਫਸਰ ਸਮਝ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮੰਗਾ ਸਮਝ ਕੇ ਸਵਾਲ ਕਰ ਬਖਾਨ ਜਿਸ ਪਿਓ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਮੰਗਾ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਉਸੀ ਪਿਓ ਦਾ ਲਹੂ ਮੇਰੀਆਂ ਰਗਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੌੜ ਰਿਹਾ ਹੈ ਫਰਕ ਸਿਰਫ ਪੈਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਉਹ ਕੰਧ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਇੱਟ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮੈਂ ਹਲ ਚੁੱਕ ਬੈਠਾ ਵਾਂ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਮੰਗੇ ਇੱਕ ਦੀ ਥਾਂ ਦੋ ਹੋ ਜਾਣ ਮੰਗੇ ਨਾਲ ਸੁਲਾਹ ਕਰ ਲਵੋ ਸਾਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ ਪਰ ਸੁਲਾਹ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਪੁੱਛ ਲੈ ਸ਼ਰਤਾਂ ਸੌ ਵੀ ਹੋਈਆਂ ਤੇ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਪਰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤ ਨਾ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਵੈਰ ਨੂੰ ਪਰ ਲੱਗ ਜਾਣ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਤੇ ਬੜੀ ਮਾਮੂਲੀ ਜੰਝ ਡੱਕਣ ਦਾ ਝਗੜਾ ਸੀ ਮੰਗੇ ਨੇ ਇੱਕ ਜੰਝ ਰੋਕੀ ਤੇ ਨਵਾਬਪੁਰ ਦੀ ਨੌ ਮਰ ਗਈ ਉਸ ਜੰਝ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਮੰਗ ਨੂੰ ਟੋਲੀ ਚ ਪਾ ਦੇ ਪੈਰ ਅੱਜ ਹੀ ਮੁੱਕ ਜਾਣਗੇ ਹੁਣ ਫੈਸਲਾ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਚ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੰਗ ਚਾਹੀਦੀ ਏ ਜਾਂ ਮੰਗਾ ਓ ਸ਼ਟ ਅਪ ਆਪਣੀ ਮੰਗ ਤੇ ਕੰਜਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਂਦੇ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਮੈਂ ਤੇ ਫੇਰ ਵੀ ਮੰਗੇ ਦਾ ਬ੍ਰਾਹਮਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਹੋ ਵੀ ਜਾਵੇ ਤੇ ਹਵੇਲੀ ਨਾ ਜਾਈ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਹੁਣ ਮੰਗਾ ਇੱਕ ਤੋਂ ਦੋ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਦੋ ਇੱਕ ਸੌ ਦੋ ਵੀ ਹੋਰ ਕਸਮ ਹੈ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਾਂਗਾ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ ਇੰਨੀ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਤੇ ਫੇਰ ਕੱਲਾ ਮੰਗਾ ਕਿੱਥੇ ਉਹਦੀ ਮੌਤ ਟਾਲਮ ਗਿਆ ਸਾਂ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਤੇ ਮੋਹਰ ਲਵਾ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਵਾਂ ਕੀ ਮਤਲਬ ਮੰਗੇ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਸਿਵਾਏ ਸੁਲਾਹ ਦੀ ਕੋਈ ਔਰ ਸੂਰਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਵਾਬਪੁਰ ਦੇ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਸੁਲਾਹ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਦੱਸੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸ਼ਰਤ ਕੀ ਹੈ ਓ ਗੋਰੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਦੇ ਬਾਅਦ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਾ ਮੰਗਣਾ ਨਾ ਮੇਰਾ ਰਸਤਾ ਢੱਕਣਾ ਜੇ ਇੱਕ ਮੰਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰਹੇਗਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਹੋ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਵੀ ਆਪਣਾ ਮੰਗਾ ਮੰਗਵਾ ਲਓ ਅਸੀਂ ਗੋਰੀ ਦੀ ਜੰਜ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਓਏ ਮੰਗਾ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਸਮਝ ਲਾਂਗਾ ਇਸ ਕਾਰੇ ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਲੱਗੇ ਨੇ ਪਰ ਉਦੋਂ ਬਚ ਗਏ ਸਾ ਪੁੱਤਰ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਬਚਣਾ ਰੱਬ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਇਸ ਵੇਰ ਅੱਗੇ ਕੰਧ ਕਰ ਦੇ ਵੈਰ ਜਾਂ ਸਿਰ ਲੈ ਕੇ ਮੁੱਕਦੇ ਨੇ ਮਾਂ ਜਾਂ ਸਿਰ ਦੇ ਕੇ ਮੁੱਕਦੇ ਨੇ ਗੋਰੀ ਗੋਰੀ ਪਤ ਇਸ ਖਾਨਦਾਨ ਨੂੰ ਇਸ ਮੋੜ ਤੇ ਲੈ ਆਇਆ ਹੈ ਤੂੰ ਸੁਣਿਆ ਪਾਸੇ ਚੋਦਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਆਪ ਨਵਾਬਪੁਰ ਦੇ ਮਾਲਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਮੰਗਾ ਬਚਾ ਲੈਂਦੇ ਮੰਗਾ ਬਚਾ ਲੈਂਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਗੋਰੀ ਇਹ ਕੰਮ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗੀ ਹਾਂ ਸੈਨ ਤੇ ਸਮੀਰ ਮੰਨਦਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੇਰੇ ਦਾਮਨ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦਾਮਨ ਤੇ ਇੰਨੇ ਤਾਕ ਨੇ ਗੋਰੀ ਇੰਨੇ ਤਾਕ ਨੇ
कोई होर दाग लग भी गया ते किसे नू नजर नहीं आना। पर मंगे ते जूंदिया ए किवें हो सकता है नीलम, तू साथ देवे ते सब कुछ हो सकता है। गोरिये एक कोड़ा कुट मैं पर लेनी आ ते एक कोड़ा कुट तू पर ले। तू डिप्टी नू भुल जा ते मैं मंगे नू भुल जानी आ। पर मैं तेरा मतलब नहीं समझी, तू मंगे दी नीलम बन के मंगे नू डक ले ते मैं डिप्टी दी गोरी बन के नवाबपुर टुर जानी आ। एविख इनकार ना करी गोरिये, नहीं ते किसे नहीं हो बचना, कुछ नहीं हो रहना। जे एक नीलम दे बर्बाद होना ऐ नस्ल बच सकती है, तेनू बचा ले गोरिये, बचा ले बचा ले। नीलम आज मंगे दी बर्बादी दा दिन है, उदे खानदान विच पहले तेरी जागीर इच एक टोल बजा ते तेरे असूल टुट गए। ओना असूलां दी आन रखन ले तू किदी जान ते आनल नहीं खेड़िया। आखिर तेरे जुल्म दी सुती आंख खुली ते हर पासे मंगा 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 हो गई। तेरी आन ते ओ दे इंतकाम दा एहो जिहा जुद पिया के जंजां जनाजे बन गए, टोलियां खाली हो गईयां। हज तेरी कंड पिछे ना ते ओह जिहा कट्ठ ते ना ही मंगे दी मां दे घर ओह जिही रौनक। तरह नीवी पाके इना ते सोचो कि आखिर इस वैर दा अंजाम की होवेगा। अंजाम दसन लई ते असी हत्थां च राइफलां ते गल च गोलियां दे गट्ठे पाए ने बाई। नहीं नहीं नहीं, मैं बाई नहीं। मैं उस बाई दी हम शक्ल पहन गोरी हाँ, ते डिप्टी उमर खान दी मांगा अकबर खान। पर तेरी जिद मैनू नू बनान दी सी, मैं मन लईए। पर मेरी जिद पार्टी नस्ल बचान दिए। ऐ तुसी मन लवो। ऐदा की सबूत है जो तू कह रही है? केदे ते मंगे दी मोर भी है। तुसी चांच ते लाओ मेरे होन आले सो रहे हो, मैं डोली जरूर बमांगी। यकीन करो मैं डोली जरूर बमांगी। मेरी डोली नू मंगे ने मोड़ा ना भी दिता ते कोई गल नहीं, ओदी मां मोड़ा जरूर देवेगी, यकीन करो। अच्छा स्वरा जी, फिर इजाजत चाहवांगी। खुदा हाफिज। कौन है? ऐदे दुश्मन दी चाल भी हो सकती है चाचा, जंज सोच के चढ़ाई। असी अतरी ते असीर अखती पहचान रख लिया पुत्रा, सानू यकीन है कुड़ी मंगे दी मां नू मुसलमान करके आई सी। पूछिया ते ऐसी कि तू सामने आएंगी ते तैनू खोली मार दिया का, पर ऐ गंदा खून अपनी दहलीज ते सुट के मैं मनन लई तैयार नहीं कमजात औरते। तू साड़ी कुछ लगनी है, तैनू याद ना भी होवे ते पता जरूर होवेगा कि असी उस प्यो दे पुत्र आ जेड़ा गैरत दे तकाजे पूरे करदा करदा तकदीर तू भी ताकत पर लोका नाल मथा ला के कत्ल हो गया। गैरत दे उस रस्ते ते मोहम्मद खान ने पैर रखिया ते ओ मंगा बन गया। मैनू नजर आया ते मैं वर्दी सुट के अपने सिर ते कफन बन लिता। ऐदे कोलो ते है बेहतर सी कि तू नीलम वांगू एक कंजरी बन जाती। कंजरी जिथे एक दमू काला सी
उत्थे दो कालकां वेख लैंदे पर पूरी नस्ल ते मुंह ते कालक ते ना लगदी। मैं कहना चली जाए तो हुण मेरा तेरे नाल कोई रिश्ता नहीं। चली जा चली जाम। इन्हें साड़ी गैरत का जनाजा कटिया है। मैं उस कोठे ते छटके आवांगा जिस कोठे नु तू खाली किया है, ताकि दुनिया ऐते कवे कि अकबर खान ने डिप्टी दी मंग नहीं एक बदजात ते बिकाऊ कंजरी लिया है। कंजरी लिया है। नहीं अकबर खान, नहीं नहीं नहीं। ऐती असमत नु सलाम कर। ऐ तेरी गोरी नहीं, ऐ मंगे दी नीलम है। ऐने मंगा ही नहीं बचाया उमर खान, ऐने मैनू भी बचाया है। सिद्धि सिद्धि कदे किसे ने इज्जत नहीं की, ऐने सब तो वध तेरी इज्जत दा पास रखे है। ऐदे वल एक बारी इज्जत नाल वेख उमर खान, किधरे सोच के भी ना मर जाए कि खैर इंच कोठे ते रह के कली सी ते अपने इंच काबे वल मुंह करके भी कली है, कली है। ऐते साड़ा हो चोर में पाबी कि माफी लेन दी बजाय सजा सुनन जी करता है। दस की सजा है? जे जे तेरे दिली साड़े ले कोई था है ते तेनु काली कमली वाले दा वास्ता है उमर खान। जे नवाबपुरो कोई चां जावे ते साड़े जनाजे नु कंधा देन दा ऐलान जरूर कर देवे। एदा मान ना तोड़ी पुत्र वे, ए साडा हुक्म है। पर मां में मंगे नु मानो मैं तक लाना खासी मरता नवाबपुर दी नस्ल ते बच्चा जाना चाहिदा है के मैं अकबर खान दे पुत्र नु गोरी दा रिश्ता दे दिता। मैं तेरे ते मान करके जंज बुला लिए मंगया। जंज ना लाना ना कोई बंदा मैं वापस नहीं जान देना। मां तैनु काली कमली वाले दा वास्ता है पुत्रा, पैर सुट दे। तकदीर तो डाटिए माए एना ते सोच के दुश्मन ने साडे बूहे ते चढ़ के सुलह दा फैसला बदल लिता ते फिर मंगले की हुक्म है। सिर्फ ती व्याणी है पुत्रा, जे कोई नवियां शर्तां सामने आईयां ते कसम तोड़ सकनी। ते फिर ठीक है, जा जा के नवाबपुर वाले नु कह दे मंगा मर गया जान चल। डोली दा दूजा कहार मंगा किथे वे? जनाजे ते डोलियां चुक के जान तो कदी नहीं रही अकबर खान। एटा निकाह शुरू करिए।
نکاح ایتھے نہیں ہوے گا نواب پور دے چوک چ ہوے گا حاضرا تے 14 پنڈا دے سامنے ہوے گا پر کڑی نو بغیر نکاح کس طرح توڑ دے گے جویں میری تھی بغیر نکاح نواب پوروں کوٹے تک پہنچ گئی سی غیر نو ختم کر لئی غیر نو تکڑی چ تولنا پیندا لکھیے آج اس تکڑی نو چوک بچ گئی تے جانجی گولی نہیں گولیاں چلان کے اور فیصلہ تواڈے ہتھ وچ اے کہ اسی لاڑی لے کے جانا ہے یا لاشا لے کے جانیاں نے اوے تہاڈی تے میں نہیں اٹھا نہیں لکھیے تو وٹی نو لے آ چلا گوری باہر چلیے اور تی دے وکیل تے وارثاں نو لے کے نواب پور دے چوک چا جا گولی چوک چ رکھ دیو اگے آ جا کڑ منیے نکاح دے موقع تے کڑی دے وارثاں تے وکیل دا ہونا بہت ضروری ہے ਅੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਵੇਖੋ ਨਵਾਬ ਪੂਰਾ ਲਿਓ ਇਹ ਜੇ ਉਹ ਮਾਂ ਜਿਹਨੇ ਮੰਗਾ ਜਮਿਆ ਤੇ ਸਾਡੀ ਜਾਗੀਰ ਵਿੱਚ ਜਨਾਜ਼ੇ ਆ ਦੀ ਰਤਮ ਪੈ ਗਈ ਉਹ ਪੁਰਜ ਉਲਟ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚੋਟੀ ਤੋਂ ਸੂਰਜ ਵੀ ਹਟ ਕੇ ਲੰਘਦਾ ਸੀ ਉਹ ਕੁੜੀਆਂ ਚੁੱਕੀਆਂ ਗਈਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਵੇਖਣ ਲਈ ਕੁਛ ਤਾਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ ਓਏ ਮੰਗਾ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ صرف تسی سنے تے جو اسی کرنا او تسی ویکھ کے جانا ہوئے اوے منگے دی خلاص ویکھن والی ہو اکھا کھولو اج اس میدان وچ منگے دی عزت سرعام تاتار ہوے گی اکبر خان تہاڈی تے میں اوے انہاں ساریاں نوں بند دیو بلدی تے تیل سٹن تو پہلے انہاں سوچ لوی اکبر خان مجبور ہو گئی اکبر خان میدان کھلا کر لے بے انو بلان لئی تے میدان لایا ہے وہ آوے کے انو پتہ لگے کہ نواب پور دے نواب نال ٹکر لین والے انو کی نظارے ویکھنے پینتے نے اوے بوٹی نو باہر کٹ کے ننگا کر دیو اوے کتیا میدان لڑکا ہوے دشمن میدان ہی چوے تے من نہ پہنچے اے منگیا کہ تیری ایک کلاشن کو میرے قدمہ جنا آئی کہ تیرا ہر رشتہ نیست و نبود ہو جائے گا ہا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 ہ
बनता नहीं, जे बन जाए ते फिर टूटता नहीं। इसे वास्ते असी भी आज तो रिश्ता इन्हें नाल ही गंढ लिया है। हुण मां तैनू हुक्म देंदी है मंगिया, अज चुकन दी अखीर कर दे। अकबर खान चलेगी। गले च लटके बम चले
नवाब पूर दे बच्चे बच्चे नू पता लग जाएगा कि मंगे दी जंज चढ़ गई है। बाजा बजाओ। खुल गया